आज सुबह सुबह में ये काम करना होगा, ये तो मुझको पता नहीं था। आज मैं सबसे पहले मुर्गियों को फीड देना चालू कर देता हूँ और मुर्गियों को चेक करने लगता हूँ कि इसका हेल्थ कितना एक्टिव है। देखता हूँ माशाल्लाह ये बहुत अच्छा अभी है, लेकिन कल मुझको लगभग 100 चूजा और ढुकाना होगा मेरे मिनी फार्म में। इसलिए मेरे मिनी फार्म को अच्छे से साफ कर लेना होगा कि कोई बैक्टीरिया वायरस ना रहे। इसलिए मैं सबसे पहले ले लेता हूँ 1 बाल्टी पानी। इसके साथ मैं मिला देता हूँ एक 10 रुपया का डिटॉल साबुन और मैं मिला देता हूँ हल्का सा पोटास की खाद। अच्छा से मिक्स करके मैं क्लीन कर लेता हूँ। आज का ब्लॉग इतना ही, मिलते हैं फिर कल एक न्यू चैलेंज के साथ। तब तक के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।